Bismillahirrahmanirrahim and assalamu alaikum students. How are you all? I hope you all are fine and doing well at your home. And I hope you all are safe and you all are enjoying the classes. So today in the English class, I welcome you all and we are going to start the new chapter, that is Anansi and Five. So this chapter is a very interesting and it has a very interesting creator, Anansi. So let's get started. All of you open page number 26 of your textbook and we are going to start with the words to know first. The first word is charming. Charming means very pleasant or attractive. Someone who is very attractive, jo bahut zyada attractive ho, pyara ho, that person will be charming. Delicacies, small, tasty or rare food. Yani bahut zyada kam aur mazey ka aur nayab khana. Rare ka matlab hai nayab. Furious, very angry. Furious is someone जो बहुत ज़्यादा गुस्से में हो. Glum means sad. Is called an angry expression. Scurrying, moving hurriedly with quick short steps. Trickster, a mischievous character. It means बड़ा ही शरारती सा character है. Trickster किसे कहते हैं जो बड़ा शरारती सा character हो. Let's start with the reading. Once upon a time, long ago, there lived a creature called Anansi. Sometimes Nancy was a spider, sometimes he was a man, and other times he was a strange mix of the two. Anansi was a trickster and he was having a difficult time. He had no money to buy food for his family. As he walked around the village early one morning, he had a scowl on his face and a growl in his stomach. Passing by a neighbor's house, Anansi heard something that pleased him. The neighbor was an old witch. She was an angry and unpleasant witch who became furious whenever anyone said her name. She hated her name. All through her life, people had laughed and looked surprised when they heard what her name was. Can you guess what was her name? Can you guess what her name was? It was Five. And Nancy peeked through a gap in the witch's fence. She was stirring her big cooking pot. एक दफ़ा का जिक्र है कि एक जगह पे एक अलग सी एक क्रिएचर रहती थी जिसका नाम था नैन्सी. कभी वो स्पाइडर होता था और कभी वो आदमी बन जाता था और कभी वो दोनों होता था. मीन्स एज यू कैन सी इन द पिक्चर दैट इट इज़ बोथ स्पाइडर एंड अ मैन टू बॉडीज ऑफ अ स्पाइडर एंड फेसिस ऑफ अ मैन. सो नैन्सी वॉज अ ट्रिक्स्टर, यानी वो बड़ा कंजूस था. और एक दिन वो बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रहा था. ही वॉज हैविंग अ वेरी डिफिकल्ट टाइम और उसके पास कोई चीज़ नहीं थी. ही हैड नो मनी टू बाय फूड फॉर हिज फैमिली. तो एक दफ़ा वो वेरे से गुजर रहा था सुबह जल्दी. वो बहुत ज़्यादा चेहरा जो था उसका गुस्से में था और उसके यानी पेट में उसके भूख से दर्द हो रहा था. पासिंग बाय नेबर्स हाउस, वो अपने नेबर्स के घर से गुजर रहा था और उसने सुना कुछ प्लीज्ड हिम, समथिंग दैट प्लीज्ड हिम. उसने कुछ चीज़ ऐसी सुनी तो वो उस तरफ गया. द नेबर वॉज एन ओल्ड विच. उसके जो नेबरहुड में जो रहता था वो एक बूढ़ी सी चुड़ैल थी. शी वॉज एन एंग्री. वो बड़ी गुस्से वाली और एक अनप्लेजेंट, बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं, बदसूरत सी एक चुड़ैल थी. वो बिकेम फ्यूरियस, जो कि बहुत ज़्यादा गुस्से में हो जाती थी जब भी कोई उसका नाम पुकारता था. उसे अपने नाम से नफरत थी. ऑल थ्रू हर लाइफ उसे पूरी ज़िंदगी अपने इस नाम से नफरत थी बिकॉज लोग हंसते थे और लोग सरप्राइज अब बहुत ज़्यादा हैरान होते थे जब भी उसका नाम सुनते थे. तो उसका नाम क्या आप गैस कर सकते हैं? कैन यू गैस व्हाट हर नेम वॉज? इट वॉज फाइव. उसका नाम क्या है? फाइव. सो इट मीन्स द चैप्टर इज अबाउट द टू मेजर कैरेक्टर अनैन्सी एंड फाइव. अनैन्सी पिक्ड थ्रू अ गैप इन द विच. वो एक अनैन्सी जो थी वो थोड़ी सी उसने झांका कहाँ पे? विच की फेंस से, एज यू कैन सी इन द पिक्चर. वो क्या कर रही थी? वो एक बड़े से पॉट में चम्मच हिला रही थी, कुछ पका रही थी. नाउ ऑन पेज नंबर 27 आई एम गोइंग टू अगेन रीड.
and muttering and mumbling a spell. The smoke and sparks were blue and green, so Nancy knew she was cooking up some magic, big magic. Suddenly, she snatched up her staff and started to pound it on the ground. As she walked around the pot, and Nancy listened carefully to what she said. A curse, anyone who says the word five to disappear forever. Basically, जब नैन्सी ने करीब जाके सुनने की करीब जाके गया फेंस के ने अपने नेबर के, तो वहाँ पे वो क्या कर रही थी, वो एक पॉट में बड़ा सा पॉट में जो थी चम्मच हिला रही थी और मटरिंग और कुछ मुंह में बड़बड़ा रही थी, कुछ पढ़ रही थी वो, और उसमें से क्या है बहुत धुआं निकल रहा था और ब्लू एंड ग्रीन कलर के स्पार्चिंग गाड़ी निकल रही थी। नैन्सी को पता था ये कुछ बड़ा जो पका रही है वो कोई जादू कर रही है। सडनली वो अचानक से शी स्नैच अप हर स्टाफ एंड स्टार्टेड टू पाउंड इट ऑन द ग्राउंड। फिर उसने क्या किया अचानक से, सो बेसिकली वो एक मंत्र पढ़ रही थी और वो बेसिकली बद्दुआ दे रही थी कि कोई भी अगर फाइव का वर्ड बोलेगा तो वो डिसअपियर हो जाएगा। नैन्सी ड्रॉप्ड हिज हैंड्स together and jumped around on his eight hairy legs. Ah, this could make me some money or get some food on the table for my family. He smiled widely and his sharp teeth sparkled. Nancy ne apne haathon ko rub kiya aur jump kiya around his eight hairy legs. Aur phir kaha ye mujhe paise kamane mein madad kar sakta hai aur main apne ghar walon ke liye khana leke ja sakta hu. Usne bade स्माइल की और अपने उसके जो शार्प टीथ थे वो स्पार्क कर होना शुरू हो गए, यानी दे वर स्पार्कलिंग। एंड नैन्सी रश्ड टू द पार्क एट रन अलोंग द रिवर बैंक बिटवीन द विलेज एंड द मार्केट प्लेस। नैन्सी जो था वो जल्दी जल्दी में पार्क की तरफ आया जो कि कहाँ था, रिवर बैंक के साथ था, बिटवीन द विलेज गाँव के दरमियान और मार्केट प्लेस के। सून एवरी वन हु वॉज गोइंग टू द मार्केट वुड वॉक पास्ट। They would be on their way to buy the delicious yams, beets, pulses and grains that would be piled high in the market. Nancy set to work and piled up 5 mounds of earth near the path. They looked just like he had planted 5 yams. Then he sat and down and waited. First to come by was little Mrs. Rabbit. She carried a basket full of sweet potato and pieces and walked slowly because it was heavy. So it means that soon everyone who was going to the market, jald hi sab jane lage market ki taraf us raste pe. They would be on their way, वो अपने रास्ते पे थे खरीदने के लिए, टू बाय डिलीशियस yams, yams खरीदने के लिए, बीट्स पल्सेस दालें, बीट कहते हैं चुकंजों को, एंड ग्रेन्स दैट वुड बी पाइड जिनके ढेर लगे हुए हैं, पाइड हाई का मतलब ढेर लगे हुए हैं मार्केट में। एंड नैन्सी सेट टू वर्क, नैन्सी ने सेट कर दिया काम के लिए, एंड पाइल अप 5 mounds ऑफ अर्थ नियर द पार्क, और जो थे मिट्टी के टीले जो थे उसने बनाए नियर द पार्क। दे लुक जस्ट लाइक दैट ही प्लांटेड 5 yams, और बिल्कुल उसी तरीके से थे जैसे उसने कोई 5 yams को प्लांट किया है। देन ही सेट डाउन एंड वेटेड, फिर वो रुक बैठा और उसने इंतज़ार किया कि जो लोग भी इस रस्ते से गुजरेंगे उनको क्या दिखेगा, 5 yams दिखेंगे जो उसने प्लांट किए हैं, जबकि वो क्या है माउंड्स हैं, यानी मिट्टी के टीले बनाए हुए हैं। एज यू कैन सी इन द पिक्चर, सबसे पहले जो आए वो एक मिसेस रैबिट थी और वो क्या कैरी कर रही थी, एक फुल बास्केट कैरी कर रही थी स्वीट पोटैटो की, वॉक स्लोली बिकॉज इट वॉज हैवी, और बहुत स्लो चल रही थी क्योंकि वो बहुत भारी थी। नैन्सी स्टेप फॉरवर्ड एंड स्माइल्ड, दैट्स लुक लाइक अ बिग वेट। नैन्सी आगे बढ़ा और मुस्कुराया और कहा कि ये बहुत ज़्यादा भारी वजन का लग रहा है, प्लीज़ रेस्ट अ वाइल एंड हेल्प मी, आई डोंट नो हाउ टू काउंट, सो आई कैन नॉट टेल हाउ मैनी गेम्स आई हैव प्लांटेड। तो उसने कहा प्लीज़ रेस्ट, आप बैठें और मेरी मदद करें, मुझे नहीं पता कैसे काउंट करूँ, आई कैन नॉट टेल हाउ मैनी गेम्स आई हैव प्लांटेड, मैं नहीं बता सकता कि मैंने कितने गेम्स जो हैं वो प्लांट किए हैं। मिसेस रैबिट वॉज काइंड सो शी स्टॉप, मिसेस रैबिट जो गुजर रही थी वहाँ से हैवी बास्केट के साथ वो रुक गई और उन्होंने शी पुट डाउन हर बास्केट, उन्होंने अपनी बास्केट को नीचे रखा एंड होप्ड अलोंग द रो, और उन्होंने अपने
मतलब बास्केट को रखने के बाद काउंटिंग जो थी वो शुरू की 1, 2, 3, 4, 5 इन अ फ्लैश एंड बैंग अ बैंग मिसेस रैबिट डिसअपीयर. अच्छा उन्होंने जैसे ही 1, 2, 3, 4, 5 कहा एज यू नो कि उसने क्या सोचा हुआ था कि अब जो जादूगरणी है उसने जो चुड़ैल है उसने एक मैजिक तैयार किया है जिसके अंदर क्या है कि कोई भी 5 बोलेगा तो वो क्या होगा वो गायब हो जाएगा. तो उसने क्या प्लान किया कि मैं मार्केट्स और गांव के दरमियान जो रास्ता है उसमें मैं ये एक उसने ट्रिक अपनाई नैन्सी ने कि अगर मैं यहाँ पे यम्स को 5 माउंट्स को अमाउंट्स ऑफ अर्थ को अगर मैं बना दूं और लोगों को ये लगेगा कि ये मिट्टी के टीले हैं और मैं लोगों से ये कहूँगा कि इसको काउंट करो तो मुझे क्या मिल जाएगा उनके पास जो भी खाना होगा वो मैं अपने घर लेके जा सकता हूँ. इसी तरीके से जैसे ही मिसेस रैबिट जो थी वो उस रास्ते से गुजरी और उनके पास एक स्वीट पोटैटो की हैवी बास्केट थी तो नैन्सी ने उनको क्या कहा कि आप मेरी मदद कर सकती हैं इन माउंट्स को काउंट करने के लिए. यानी वो बेसिकली तो माउंट्स थे यानी वो मिट्टी के टेलिए थे बट उसने लोगों को क्या दिखाया हुआ था उसने क्या शो किया हुआ था कि जैसे कि उसने कुछ प्लांट किया हुआ है ठीक है प्लांटेड है जबकि वो सिर्फ मिट्टी के टीले थे. तो जब जो मिसेस रैबिट थी शी वॉज़ वेरी काइंड उन्होंने बोला ठीक है उन्होंने अपनी बास्केट को नीचे रखा वो जैसे उन्होंने 1, 2, 3, 4, 5 कहा तो वो गायब हो गई. अब क्या हुआ नैन्सी गोबल डाउन द होल बास्केट ऑफ स्वीट पोटैटो इन सेकेंड्स और नैन्सी जो था वो पूरी स्वीट पोटैटो की बास्केट को दे गया. ही लिक्ड हिज लिप्स उसने अपने होठों को चाटा एंड सेट डाउन अगेन टू वेट और फिर दोबारा से उसने वेट किया. Not long after he heard little footsteps on the path and looked up. कुछ थोड़े ही देर में क्या हुआ उसने एक छोटे कदमों की आवाज़ सुनी रास्ते पे और ऊपर देखा. It was Mr. Duck. वो कौन थे Mr. Duck थे. He walked along with his chest held high in his and his feet made a slip slap साउंड ऑन द पाथ. जो वो मिस्टर डक थे वो अपने रास्ते पे चलते हुए आ रहे थे उनका चेस्ट हाई मतलब सीना तान के वो चल रहे थे और उनके जो पाँव की आवाज़ थी वो पाथ पर आ रही थी. ही हैड अ बैग विथ हिज लंच इन इट उनके पास एक बैग था जिसके अंदर उनका लंच था बाय हिज साइड उनके साथ. मिस्टर डक स्टॉप व्हेन ही सॉ नैन्सी एंड आस्क हिम हाउ ही वॉज. अच्छा मिस्टर डग ने जैसे ही नैन्सी को देखा तो वो रुक गए और उससे पूछा कि कैसे हो. नैन्सी पुट ऑन अ ग्लम एक्सप्रेशन नैन्सी ने एक ग्लम का मतलब क्या होता है सैड एक उदास सा चेहरा बनाया. मिस्टर डग आई हैव नो आइडिया हाउ टू काउंट माई यम प्लांट उसने क्या कहा. फिर वही ट्रिक उसने अपनाई कि मुझे नहीं पता कि किस तरीके से मैं अपने यम प्लांट्स को काउंट करूँ. कैन यू हेल्प मी प्लीज़ क्या मेरी मदद कर सकते हैं. मिस्टर डग बोप हिज हेड उन्होंने अपना सर झुकाया एंड पॉप आउट हिज चेस्ट इवन फर्दर उन्होंने वेल नैन्सी ही सेड इट्स क्वाइट सिंपल ये बड़ा आसान है. स्टार्ट इट विद 1 देन इट्स 2, 3, 4 एंड 5 उन्होंने उसको कहा कि ये बहुत आसान है इनको काउंट करना. फिर उन्होंने 1, 2, 3, 4, 5 जैसे ही उन्होंने 5 कहा क्योंकि विच ने क्या किया हुआ मैजिक किया हुआ कि कोई भी 5 बोलेगा तो वो डिसअपीयर हो जाएगा. मिस्टर डग डिसअपीयर्ड इंस्टेंटली मिस्टर डग भी थे जो थे वो फ़ौरन से डिसअपीयर हो गए. नैन्सी एट अप द लंच और नैन्सी ने लंच जो था उनका खा लिया. सो स्टूडेंट्स टुडे वी हैव कम्प्लीटेड द रीडिंग टिल हेयर. सो इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डू कम्प्लीट रीडिंग ऑफ दिस चैप्टर. आई होप यू ऑल हैव एन्जॉयड इट. सो द चैप्टर वॉज अबाउट a witch and a Nancy. And Nancy is a different creature that lived in a village. और वो कैसी थी वो sometime he was a spider, sometime he was a man and sometime he is both. So one day he had no money, उसके पास कुछ नहीं था खाने के लिए और he was very angry. So he was going out, सुबह morning में he was going out and he saw that he saw something. So he went towards the neighbor's house और वहाँ पर neighbor house में उसकी कौन रहती थी that was a witch जो कि जादू कर रही थी. और वो जादू क्या कर रही थी जब नैन्सी ने सुना कि कोई भी 5 बोलेगा क्योंकि उसे अपना नाम 5 पसंद नहीं था हमेशा से वो बूढ़ी सी चुड़ैल थी बट उसे अपना नाम जो था वो पसंद नहीं था. तो उसने क्या बोला कि लोग उसके नाम का बहुत मजाक उड़ाते थे तो वो एक जादू कर रही थी जिसमें वो कह रही थी कि कोई भी नाम 5 बोलेगा तो वो डिसअपीयर हो जाएगा. तो नैन्सी के माइंड में फौरन से एक ख्याल आया कि मैं काम करता हूँ जो मार्केट से और विलेज के दरमियान का जो रास्ता है वहाँ पे मैं एक ट्रिक अप्लाई की उसने कि उसने 5 माउंट्स बनाए
और लोगों को ये शो करने के लिए कि ये यम्स मैंने उसने पौधे प्लांट किए हैं। बेसिकली उसने ऐसा कुछ नहीं किया था, उसने सिर्फ मिट्टी के टीले बनाए थे। तो उसने सोचा कि जो भी आएगा मैं उसको कहूँगा कि इसको काउंट करे। तो सबसे पहले मिसेस रैबिट आई और उन्होंने काउंट किया। उन्होंने जैसे ही 1, 2, 3, 4, 5 बोला वो डिसअपियर हो गई। आफ्टर दैट उसने क्या किया, उनकी जो हैवी बास्केट थी स्वीट पोटैटो की वो ले ली। सेकेंडली फिर उसने थोड़ा वेट किया, अगेन मिस्टर डक वॉज देयर और मिस्टर डक ने जैसे ही काउंट की तो उन्होंने उसका लंच ले लिया। सो ही वॉज बेसिकली टेकिंग बेनिफिट्स, उस चीज़ का फ़ायदा उठा रहा था जो जादूगरनी ने जादू किया था। सो दिस वॉज ऑल अबाउट फॉर टुडेज लेक्चर। आई होप यू ऑल हैव लाइक्ड इट। सो अल्लाह हाफिज़ स्टूडेंट, टेक केयर ऑफ योर सेल्फ, बाय बाय।